किधर देख इधर, छोकरे सारे घूम रहे एकदम बेफिकर, एक नजर फिर कौन गदर। क्या चाहिए तेको बस तू बोल ब्रदर। खुद की इज्जत प्यारी है तो दूसरों की भी कर, वरना जिल्लत देंगे पूरी जिंदगी रहेंगे डर। रिप्रेजेंटिंग इंडिया बोले तो हिंदुस्तान, 1 फाइट डाउन 2 फाइट सीधा कब्रिस्तान। क्या बोलते कंपनी, कमाए ले बहुत बनी, इनको लग रहा सारे बन रहे, अगले लग रहे बहुत फनी। आपस वाले मत कर,